हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ब्लॉग साई कीर्ति ब्लॉग। आप सबका मेरे ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। आई होप कि आप सब स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे, हंस पुष्ट होंगे, खुशखुशाल होंगे। बाप रे, मेरा हालत तो ऐसा हो गया है, हाँ, क्या बताएं। रात रात भर सो नहीं पा रहे हैं। कल 3 बजे के बाद हम कब सोए हैं हमको होश नहीं है। और सवेरे 7-8 बजे से वापस खांसी उठा, नींद खुल गया। अभी जल्दी से हम नाश्ता बनाएं और फिर खा के फिर डॉक्टर के पास भी जाएं, मेरे हस्बैंड जी को भी खिला दें। अगर एडमिट करेगा डॉक्टर तो एडमिट होना पड़ेगा, कोई चारा नहीं है। नहीं करेगा तो कोई बात नहीं, सुबह शाम का ड्रिप लेके आ जाएंगे। अगर वो बोलेंगे कि यहाँ एडमिट करके ड्रिप चढ़ाना होगा तो बड़ी टेंशन हो जाएगा यार। कोई नहीं है हमारे साथ, अकेले पड़ गए हैं। मेरा हस्बैंड जी, उनका भी जैसे कल बताया था आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट चल रहा है। वहाँ से वो आते हैं, 1 घंटा का उनका ट्रीटमेंट हुआ। चिलिंग थेरेपी नाम है वहाँ उसका, ब्लॉकेज खोलने के लिए। अगर हम एडमिट हो जाएंगे तो मेरा भतीजा भी यहाँ नहीं है, बेटा भी यहाँ नहीं है। कोई नहीं, चलिए अभी जो होगा भगवान देखेंगे। चलिए थोड़ा सा चाय पी रहे हैं गरम करके। बोला भी नहीं जा रहा, देखिए आवाज़ मेरा, मतलब बोल रहे हैं ना, बोल खांसी को रोक के बोल रहे हैं। चलिए कोई नहीं, मिलते हैं। जल्दी से नाश्ता वास्ता बना लें। थोड़ा कपड़ा कल का फ़ोल्ड करना है, कल और परसों का 2 दिन का कपड़ा रखा है, फ़ोल्ड करके नहाने जाएंगे। सब्जी हम बना दिए हैं, बस गर्मा गर्म रोटी बना देंगे। फिर हम भी नहा के रेडी होते हैं कि मेरे को दिखा के डॉक्टर एडमिट बोलेगा तो वो, अरे हमको कपड़ा भी 1-2 जोड़ी रखना है बैग में। अगर एडमिट करने बोलेगा तो मेरे हस्बैंड जी बाद में आके कपड़ा ले जाएंगे। मेरा ब्रश वगैरह सब रखना है। नहीं बोलेगा तो कोई बात नहीं, देखते वहाँ जाके क्या पता चलेगा, क्योंकि मेरे को रिलीफ नहीं मिल रहा है, बोला नहीं जा रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। निमोनिया का सिम्टम्स निकला है, तो वो जब तक उसका डोज का दवाई नहीं जाएगा तब तक हमको लगता है क्यूर नहीं होगा। चलिए मिलते हैं आपसे, हो सके तो जितना होगा उतना ही ब्लॉग बनाएंगे, नहीं तो नहीं भी बना सकते हैं। देखते हैं, जैसे होगा वैसे कंटिन्यू करेंगे। चलिए मिलते हैं। थोड़ा सा चाय पी रहे हैं, पी लेते हैं, उसके बाद फिर अपने काम में लगते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हमको दे लिया, एडमिट कर लिया 2 दिन के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा कफ है, चोकअप हो गया है और निमोनिया का स्टार्टिंग स्टेज है। बोले बढ़ ना जाए उससे पहले उसका असर कम करना है, तो डॉक्टर ने एडमिट कर लिया है। इतना कस के सुई चुभाया मेरे को, बहुत दुख रहा है। चलिए मिलते हैं आपसे छोटे छोटे ब्रेक के बाद। अभी तो ब्लड लिया है, इंजेक्शन एक दिया है, 2 इंजेक्शन डाला है इसमें, इसके थ्रू, और ब्लड लिया है पहले, और उसके बाद फिर डिप के थ्रू चढ़ाएगा पानी। चलते हैं, जर्नी 2 दिन का यहीं रहेगा मेरा। आज ही ब्लॉग बनाएंगे, कल नहीं बनाएंगे। आज जितना सुबह से शाम तक करेगा बस, ज़्यादा नहीं बनाएंगे, अपलोड कर देंगे किसी को ही। चलिए मिलते हैं आपसे। चलिए, डॉक्टर ने डिप चालू करवा दिया है। दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ओरली दवा भी दिया और
सिरप भी दिया, इंजेक्शन पे इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। कोई बात नहीं, ये भी सह लेंगे। अभी हम समोसा खाए, मेरा फेवरेट समोसा। आई लव समोसा। मेरे हस्बैंड जी ला के दिए मेरे लिए समोसा, बोले समोसा खाना है। पूछे क्या खाओगी, मेरे समोसा। क्योंकि हम जब बीमार पड़ते थे तो पापा मेरे को वही ला के देते थे, उनसे वही मंगवाते थे समोसा, उससे जल्दी रिकवर हो जाते। ये मेरा मैजिक फूड है। चलिए, रात भर 2 रात से सोए नहीं हैं, देखते नींद आएगा तो सो जाएंगे, नहीं नींद आया तो कोई बात नहीं, मिलते हैं। देखिए मेरा रूम सेमी में, क्योंकि हम अकेले, सेमी में भी अकेले हैं, सिंगल नहीं मिला क्योंकि सब फुल है। सिंगल रूम नहीं मिला क्योंकि सब फुल है, तो मेरे को सेमी रूम मिला, जिसमें वहाँ भी कोई नहीं है। देखा जाए कि हम सिंगल ही रूम में हैं, सेमी रूम हो कोई। चलिए कोई नहीं, शाम के 5 बज रहे, मेरे हस्बैंड भी 1-1.5 घंटा में आ जाएंगे बोले हैं। अभी नींद नहीं आ रहा मेरे को, पागल की तरह उठ के बैठ रहे हैं। अभी डिप ख़त्म हुआ है तो अभी शाम को शायद एक और, शाम को फिर रात को लगेगा। चलिए कोई नहीं, सर में दर्द हो गया, नींद नहीं हो रहा है ना, मुझे सर में दर्द हो गया। आप लोग सब अपना ध्यान रखिएगा। ये जो मिक्स मौसम है हो गया है ना, सरद गर्म वाला। हमारे यहाँ तो सरद गर्म का ही मौसम है समझो। तो सुबह शाम की ठंडी, दोपहर में हल्का गर्मी, तो सरद गर्म वाला ही मौसम है। आप लोगों के यहाँ तो यूपी, बिहार, झारखंड में तो ठंडी, क्योंकि ठंडी बढ़ी गई है, शुरू हो गई है। क्योंकि हमने देखा है, मेरी जितनी भी फ्रेंड्स है, चाहे यूपी में हो, चाहे झारखंड में हो, चाहे बिहार में हो, ज़्यादातर वो लोग का स्वेटर का ही पहना हुआ वीडियो आ रहा है। आई मीन फ़ोटो भी डाल रही हैं। तो आप लोग भी अपना ध्यान रखिएगा। तो मौसम ऐसा है कि जितना भी बच के रहो, बीमार तो पड़ ही जाते हैं। कोई बात नहीं, हमको अकेले कंटाल आता है। मतलब हमको यहाँ रहने का 1% का इच्छा नहीं है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। सेकंड टाइम एडमिट हुए हैं। फर्स्ट टाइम एडमिट हुए थे मेरे डिलीवरी के टाइम, 5 दिन एडमिट हुए थे, और अभी अब हुए हैं वो भी 18 साल बाद, 17 साल बाद। मेरा अभी बेटा 18 का हुआ है ना, हाँ 17 साल बाद, 17-18 साल। चलिए कोई नहीं, मेरे हस्बैंड जी का वेट कर रहे हैं। सर में दर्द हो रहा है, देखते हैं। नींद 1% भी नींद मेरे आँख में नहीं है, मेरे को नींद ही नहीं आ रहा है। डॉक्टर जी आएंगे तो बोलेंगे कि उनको नींद नहीं हो रहा है। 2 दिन से हम सोए नहीं हैं और सोचे थे दिन में सो लेंगे। चलिए कोई नहीं, मिलते हैं। चलिए अभी हम ना ये ब्लॉग हम यहीं एंड कर देते हैं, क्योंकि ज़्यादा लंबा खींचने का मतलब नहीं है, कुछ है नहीं। पड़े पड़े बिस्तर पे क्या दिखाया आपको, कि हम बिस्तर में पड़े हैं, डॉक्टर आके देख रहा है, मेडिसिन दे रहा है। तो चलिए ब्लॉग हम यहीं एंड करते हैं। और आई होप कि आप सबको मेरा ब्लॉग अच्छा लगेगा। जो भी मेरे चैनल पे नए जुड़े थे, तो मेरे चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब कर, बेल आइकन को प्रेस करें और प्लीज़ अच्छे कमेंट्स करें। अब हम यहाँ से छूटेंगे, घर जाएंगे ना, जब अच्छा फील होगा तब हम ब्लॉग स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय, राधे राधे।